बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज अपने किचन में बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार से स्नैक्स, जो कि बहुत ही आसान रेसिपी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर फर्स्ट है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, उसके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जो कि बिल्कुल फ्री है। और ये जो स्नैक्स हम लोग बनाने जा रहे हैं, इस स्नैक्स को आप लोग डोनट स्नैक्स भी कह सकते हैं। तो ये मज़ेदार से स्नैक्स बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो कुछ यूँ हैं। तो सबसे पहले हमने ले लिए हैं स्पाइसेस 1 टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, 1 टेबल स्पून चिली फ्लेक्स, हाफ़ टी स्पून हमने ले लिया है सफ़ेद ज़ीरा और 2 टेबल स्पून हमने ले लिया है धनिया पाउडर। उसके अलावा हमने 1 पाव ले ली थी चिकन को हमने अच्छे से बॉईल कर लिया था। बॉईल करने के बाद हमने इसके रेशे रेशे कर लिए थे। और 5 से 6 अदद हमने ले ली थी पट्टियाँ जो हैं वो उसकी वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर डाल चुकी हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से जाके देख लीजिएगा। तो जो हमारी पट्टियाँ थी उसे हमने इस तरीके से चॉप कट कर लिया है। उसके अलावा हमने 5 से 6 अदद ले लिए थे आलू मीडियम साइज़ के, जिन्हें हमने बॉयल कर लिया था। 2 टेबल स्पून हमने ले लिया है धनिया बारीक कटा हुआ, 2 टेबल स्पून पुदीना बारीक कटा हुआ और 5 से 6 अदद हमने ले ली हैं लाल मिर्चें, जिन्हें हमने बारीक कट कर लिया था। तो जो है यहाँ पर हमने ले लिया था बाउल में हमने आलू जो है वो ऐड कर दिए थे। इन्हें हम मशीर की मदद से अच्छे से मैश कर लेंगे और आपने इसे अच्छे से मैश कर लेना है ताकि इसमें कोई आलू का चम्स ना रहे। आलू मैश हमने अच्छे से कर ली है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बॉइल्ड चिकन, साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे पट्टियाँ जिन्हें हमने चॉप कट कर लिया था। बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बारीक कटी हुई हरी मिर्चें भी ऐड कर देंगे। उसके अलावा हम इसमें ऐड कर देंगे अपने तमाम स्पाइसेस। 4 टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लोर अपने स्नैक्स की बाइंडिंग के लिए। और जो भी हमारे पास स्नैक्स की रेसिपी होती है उसमें आपने बाइंडिंग के लिए कॉर्नफ्लोर ही ऐड करना होता है। और अगर आप लोगों ने इसे ज़्यादा क्रंच देना हो तो आप लोग चावलों का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बैटर जो है वो कॉर्नफ्लोर है। तो यहाँ पर हमारे बैटर की अच्छे से मिक्सिंग हो चुकी है। अब हम इसके स्नैक्स बनाना स्टार्ट करेंगे। स्नैक्स बनाने के लिए हम सबसे पहले अपने हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो ये स्नैक्स बनाने के लिए हम सबसे पहले ले लेंगे 2 टेबल स्पून बैटर और उसे आप लोगों ने इस तरीके से जो है पहले सर्कल शेप दे देनी है। सर्कल शेप दे देने के बाद जो है आप लोगों ने इसे डोनट शेप देनी है। आप लोगों ने सेंटर में से जो है इसे सर्कल कर लेना है। मैंने यहाँ पर जो है फिंगर की मदद से सर्कल कर लिया है। आप लोग चाहें तो कोई भी जो है सर्कल शेप की स्ट्रॉ लेके उससे भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन स्ट्रॉ से बहुत ही बारीक वो आएगा। तो आप लोग भी कोशिश करें कि फिंगर से ही आप इस पर सर्कल कर दें। तो यहाँ पर हमने एक स्नैक्स रेडी कर लिया है। इसी तरीके से हम अपने बाकी स्नैक्स भी रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे तमाम स्नैक्स जो हैं वो रेडी हो चुके हैं। दूसरी साइड पर हमने मीडियम फ्लेम पर जो है ऑयल प्री हीट होने के लिए रख दिया था, जो कि प्री हीट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने स्नैक्स, लेकिन स्नैक्स ऐड करने से पहले हम इनकी किसी चीज़ से कोटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने 2 टेबल स्पून ले लिया था मैदा और इसमें हम 1 टेबल स्पून ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लोर ऐड करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसकी हम सेलेरी रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर सेलेरी जो है वो रेडी हो चुकी है। यहाँ पर हम ले लेंगे अपना एक डोनट स्टैक और इसको हम अच्छे तरीके से डिप कर लेंगे अपनी सेलेरी में। साथ ही हमने ले लिए हैं ब्रेड क्रम्स किस तरीके से बनते हैं मैंने आपको पहले भी बताया है। जो ब्रेड के कॉर्नर्स हैं उसे ज़ाया नहीं किया करें, उससे आप लोग अपने ब्रेड क्रम्स आसानी से रेडी कर सकते हैं। तो इसकी भी हम अच्छे से कोटिंग कर लेंगे ब्रेड क्रम्स से। इसी तरीके से हम अपने बाकी स्नैक्स भी जो है अच्छे से कोट करके रख लेते हैं और इन्हें हम फिर फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है हमारा ऑयल अच्छे से प्रीहीट हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके बहुत ही एहतियात से ऐड करेंगे स्नैक और इन्हें हम ब्राउनिश कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। आपने स्नैक्स को ऑयल में ऐड करने के बाद तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए बिल्कुल नहीं छेड़ना। 2 से 3 मिनट के बाद जो है आप लोगों ने साइड पलट लेनी है। तो एक साइड से बिल्कुल परफेक्ट कलर आ चुका है, दूसरी साइड से भी हम परफेक्ट कलर आने देंगे और इन्हें हम सर्व कर लेंगे। तो जी ये है फाइनल लुक हमारे डोनट स्नैक्स का। माशाल्लाह से बहुत ही मज़े के और बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। आई होप कि आप सब लोगों को पसंद आए होंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है, मेहमान कोई घर पे आ रहा हो झटपट बन जाएगी। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और बहुत ही ईजी रेसिपी है, बच्चे भी बहुत शौक़ से खाएँगे। तो चलिए अब हम आपको तोड़ कर दिखाते हैं कि इनका अंदर का लुक कैसा है। तो जी ये है इनका अंदर का लुक, अंदर से एकदम क्रीमी और बाहर से एकदम क्रिस्पी बने हैं। आई होप कि आप सब लोगों को पसंद आए होंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अरफान सारीज़ किचन और अब अरफान सारी को इजाज़त। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।